Hello, my dear student. Welcome to you again in this lecture number 21 for this topic, human reproduction. Do watch my earlier videos also so that you will remain in the continuation, in the link. After completing that male reproductive system, we have started the study of female reproductive system, my friend. You have seen the different parts of female reproductive system, that they are pair of ovaries, pair of oviducts, or they are also called as fallopian tubes, then single uterus, cervix, that is actually the part of uterus, no doubt, then vagina or vaginal canal, external genitalia, and then associated part is there, what is that? Mammary glands. So don't forget, pair of ovaries, pair of oviducts, single uterus, cervix, vagina, external genitalia, mammary glands. All these together structurally and functionally support for ovulation, fertilization, then gestation or pregnancy. Child, that pregnancy, after pregnancy, what is that? That is parturition. And lastly, the child care. So, ye bhi dhyan mein rakho. Ye MCQ ke liye bahut important part. Okay. Humne ovary ka overall structure dekh liya last lecture mein. Also, we have discussed the structure of that oviducts or fallopian tube. Uske teen important parts hai. Isthmus is there. Then another is there, that isthmus is also called as cornea. Then ampulla, infundibulum, infundibulum, ampulla and isthmus. The part connected with the urinary bladder is isthmus. Okay. अब हमने देखा ओवरी के अंदर एग का निर्माण किया जाता है. Later on we are going to learn about the histological part of the ovary. और उसमें भी हम देखेंगे. That inside the ovary, egg is produced regularly in cyclic manner. Okay. Or ovulation ki prakriya hoti rehti hai. Ovary mein regularly after that, every 28 days you will say on 14th day of menstrual cycle, we learn that. So, ovary ke andar se egg bahar jo aata hai, wo abdominal cavity mein aata hai. They're called as ovulation. Bahut important event rehta hai. And then this egg is transported. It is first captured by this fimbri of that oviducal funnel, infundibulum, pushed into the oviduct and then carried through the oviduct. If by chance the coitus has happened, to ye jo ampulla region hai yahan ka, us ampulla region mein agar egg hai, aur usi time sperms bhi aate hai, क्वाइटस प्रक्रिया के बाद, इंसेमिनेशन के बाद, मैन ने जो इजैक्युलेट किए हुए स्पर्म्स है वो आते हैं, तो बाय चांस उस एग का और उस पर्टिकुलर स्पर्म का फ्यूजन यहाँ पे एम्पुला में हो जाता है. सो एम्पुला इज कंसिडर्ड एज ए साइट फॉर फर्टिलाइजेशन एंड देन दैट फर्टिलाइज एग दैट इज कॉल्ड द जायगोट विल बी पुश्ड फॉरवर्ड बाय सिलिया अप टू दिस पार्ट जो अब हम लर्न करने जा रहे हैं, उसे कहते हैं यूटेरस. So, conduction of egg or fertilized egg is the main function of this oviduct. अब ये uterus नाम का जो सबसे बड़ा part इस female reproductive system में दिख रहा है, वो हमें learn करना है. That uterus has also given two other names, my friend, जो हमें याद रखना है. One is known as the womb, other is known as the hysteria. उसे hysteria भी कहते हैं. ओके, यूटेरस और वूम्ब और हिस्टेरिया. ओके, वो सिंगल है, अनपेयर्ड है, वेर एज ओवरी इज पेयर्ड, वेर एज ओविडक्ट्स आर पेयर्ड, बट यूटेरस इज ओनली वन. एंड दिस यूटेरस इज प्लेस इन द पेल्विक कैविटी. हमने तो लर्न किया है पूरी सिस्टम जो है वो पूरी सिस्टम ही पेल्विक कैविटी में है. ओके, पेल्विक कैविटी यानी नाभि के नीचे जो रहती है.
उस फीमेल में, ओके हर एक फीमेल में पेल्विक कैविटी जो है, उस पेल्विक कैविटी में यूटेरस है. एंड यू मस्ट बी नोइंग दैट द पेल्विक गर्डल, दैट इज द स्केलेटन प्रेजेंट इन द पेल्विक रीजन, इज ब्रॉडर इन केस ऑफ द वूमन देन इन केस ऑफ द मैन. द रीजन इज ओनली दैट, क्योंकि वहां पे ये पूरे सिस्टम सेट की है. ओके तो ये मस्कुलर बैग जो है पर्टिकुलरली, इट इज सिंगल, इट इज प्लेस इन द पेल्विक कैविटी, इट इज प्लेस इन बिटवीन द रेक्टम ऑन द डॉर्सल साइड एंड यूरिनरी ब्लैडर ऑन द वेंट्रल साइड. यानी बीच में आता है ये यूटेरस, उसके डॉर्सल साइड में पीठ के जो पार्ट है वहां पर रेक्टम रहेगा, और वेंट्रल साइड में सामने से क्या आ जाएगा, उसके यूरिनरी ब्लैडर. ओके और बीच में यूटेरस रहेगा. देन अनदर वेरी इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट इट इज इनवर्टेड पियर शेप. पियर फ्रूट हम देखते हैं तो उसको अगर इन्वर्ट कर देंगे तो कैसा दिखेगा, सो दैट पर्टिकुलरली ट्राइंगुलर भी हम कह सकते हैं, और इन्वर्टेड पियर लाइक स्ट्रक्चर. तो कभी कभी एमसीक्यू में आ सकता है इन्वर्टेड पियर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट इन फीमेल रिप्रोड्यूसिव सिस्टम. करेक्ट आंसर इज यूटेरस. ओके यो इन्वर्टेड पियर शेप्ड है, या इसे पायरीफॉर्म भी कहते हैं. इट इज ऑल्सो नोन एज पायरीफॉर्म स्ट्रक्चर. ध्यान में रखो, बहुत ही सिंपल. देन दैट इज मोर ऑल इज ट्राइंगुलर वी कैन से. हमने ट्राइंगुलर कहा तो कुछ गलत नहीं है. ओके देन अनदर इट इज वेरी मच लार्ज एंड मस्कुलर बैग, टोटली हॉलो इन साइड, दैट इज थिक वॉल्ड एंड डिस्टेंसिबल. ये एक मस्कुलर बैग है विदाउट एनी बोन, थिक वॉल्ड है, उसकी वॉल बहुत थिक है, हॉलो है अंदर से. All time it remains hollow except at the time of pregnancy when the that embryo or fetus will be there. Okay, otherwise जब pregnancy नहीं है तो वो hollow bag है, हमारी थैली जैसी रहती है, खाली bag वैसा ही है. Okay, but thick walled है, muscular है, hollow है. Okay, and very important thing is that that wall is made up of smooth muscles. वो हम लर्न करेंगे, वो वॉल में स्मूथ मसल्स होते हैं. ओके एंड इट इज डिस्टेंसिबल. डिस्टेंसिबल का मतलब क्या है, यानी उसकी क्षमता है, इलास्टिसिटी है. जैसा जैसा अभी समझो यहां पे जायगोट आ जाएगा, फिर जायगोट का एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट स्टार्ट हो जाएगा, एंड देन आफ्टर दैट रैपिड एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट टेक्स प्लेस टू फॉर्म ए मल्टीसेलुलर मास ऑफ द एम्ब्रियो, जिसे हम कहेंगे मॉरियोला, और वो अटैच हो जाएगा. ब्लास्टुला जब आता है तो वो अटैच हो जाएगा, ब्लास्टोसिस्ट, टू द वॉल, इनर वॉल ऑफ दैट यूटेरस. उसे कहते हैं इम्प्लांटेशन प्रोसेस, गर्भारोपण प्रक्रिया. और एक बार वो गर्भारोपण प्रक्रिया या यूटेरस के वॉल में हो गया तो प्रेगनेंसी हो गई. ओके और धीरे धीरे उसका साइज बढ़ने लगता है, उसका शेप बढ़ने लगता है, उसका वेट बढ़ने लगता है. 9 महीने तक चलने वाली प्रक्रिया है. तो जैसे जैसे उसका साइज बढ़ते जाएगा वैसे वैसे यूटेरस का भी साइज बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा, और वो पेट दिखता है हम सामने. ओके प्रेग्नेंट वुमन कैन बी इजिली आइडेंटिफाइड. आजकल बेली भी बहुत लोगों की आती है तो वो ठीक है, बट ऑन द पर्टिकुलर फेस ऑल्सो वी कैन अंडरस्टैंड, उसका एज वगैरह समझ के. ओके तो अगर लोअर एब्डोमेन में ये प्रेगनेंसी है तो वो पार्ट ऐसा आगे आ जाएगा, बल्जिंग हो जाएगा. तो वो क्यों है, बिकॉज दिस इज टोटली डिस्टेंसिबल बैग. ये एक डिस्टेंसिबल बैग है, हॉलो मस्कुलर डिस्टेंसिबल. इट इज सपोर्टेड बाय लिगामेंट्स टू द पेल्विक वॉल. पेल्विक वॉल को, यानी ये जो पेल्विक गर्डल की वॉल है उसको लिगामेंट से उसको कनेक्ट किया गया है, जैसा ओरी को हमने देखा था. इन द सिमिलर मैनर इट इज कनेक्टेड देयर. उसे मेसोमेट्रियम भी कहते हैं. ये जो लिगामेंट है उसका नाम ध्यान में रखो, उसे कहते हैं मेसोमेट्रियम.
Okay, the ligament by which uterus is attached to the pelvic wall is known as what? That is called as the mesometrium. Broad ligament hota hai. Kyun hota hai wo ligament? Muscle thread. So that uterus should not move. अब वुमन क्या डायनेमिक है, मोस्ट डायनेमिक है. ओके तो वो क्या एक जगह पे बैठने वाली है क्या? नहीं. इफ शी इज इन एक्टिविटी तो उस टाइम यूटेरस का डिसलोकेशन नहीं होना चाहिए. ये सेंटर में मीडियन यूटेरस जो है वो इधर घूम गया ऐसा नहीं होना चाहिए. इजंट इट? तो इट शुड रिमेन एट द सेम प्लेस. उसके लिए उसे वो ब्रॉड लिगामेंट है, उसका नाम है मेसोमेट्रियम सपोर्टेड बाय. ओके साइज भी ध्यान में ले लो. वेरी सिंपल है. 8 सेंटीमीटर इन द लेंथ, 5 सेंटीमीटर इन द विड्थ एंड 2 सेंटीमीटर इन द थिकनेस. लेकिन डिस्टेंसिबल है. अदरवाइज जब प्रेगनेंसी नहीं है तो थिकनेस उसका एकदम कम होगा, 2 सेंटीमीटर. लेंथ है 8 सेंटीमीटर, विड्थ है 5 सेंटीमीटर. और उसका वेट जब वो एम्प्टी है, जब उसमें कुछ भी फीटस नहीं है, तो उसका वेट कितना है? 30 to 40 ग्राम. ओके तो ये भी चीज ध्यान में रखो, यहां पे लिखी है मैंने. तो उसके पार्ट्स और बाकी का पूरा जो स्ट्रक्चर है, दैट आइडिया वी विल टेक इन आवर नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट लेक्चर. टिल देन डू रिमेंबर ऑल दीज पॉइंट्स विच आई हैव रिटन हियर. तो ये एक एक पॉइंट जो है वो एमसीक्यू प्रोन है, उसके ऊपर एमसीक्यू आ सकते हैं डेफिनेटली. या शॉर्ट नोट भी लिखनी है तो ये पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है. ओके सो आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड द पार्ट प्रॉपरली. वॉच दिस वीडियो अगेन एंड अगेन. डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल. ऑल्सो सब्सक्राइब टू माई काटेश्वर बायोलॉजी शॉर्ट्स चैनल टू गेट रीड ऑफ दैट पर्टिकुलरली एमसीक्यूज. ओके विल मीट अगेन इन द नेक्स्ट लेक्चर. टिल देन टेक केयर एंड कीप लर्निंग विथ मी. थैंक्स.